तो गाइस हम देख रहे हैं असंभोग। गाइस इग्नोर एंड लीव चल चल इफ यू डोंट वांट। चल, कंप्लीट करूं अच्छा नहीं लग रहा भाई। ठीक। देखो ऑपरेट नहीं करता यार बराबर, मैं ऑपरेट करता तो रिएक्शन दे। Sir, flood is the Himalaya Parvat is a very rainfall, and this is the China. This is the World War, and you have do not Narendra Modi. What is this? नरेंद्र मोदी, what is Cancel. this? I know. Japan, Rus, and Russia. जापान, रूस एंड Do रशिया। you understand? It is man-made disaster or not? No disaster that you like. Rainfall is not because of do you understand my son theory? But no, you have been underestimated by the intercourse. No, औरत woman is the very well. इंटरकोर्स बोला भाई उसने। What are you doing? Are you messages? तो भाई को पता इंग्लिश गलत क्या थी उसकी, मतलब सही तो इंग्लिश बोला ना, वो गलत कौन सी इंग्लिश बोला। कपिल शर्मा की बुक फॉलो कर रहा है तो भाई ये तेरे में सही है। तिरंगा मेरा तीन रंग का। तू बोल के दिखा बोल। तिरंगा मेरा तीन रंग। अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। बोलो बेटा, लाइन किस स्पेलिंग बोलो। L-O नहीं, LION। L-I-O LION बोलो। L-O नहीं, LION। O अरे LION। अब बोलो वापस। O P LION। L-O आई तो भूल जाता है बार बार। आई कहाँ भूलता है? आई फॉर आइसक्रीम है ना। T-I टाइगर नहीं बोलनी है, लाइन बोलनी है। बोलो लाइन किस स्पेलिंग बोलो वापस। तारे जमीन पर। भाई ये वो है बीए में स्टूडेंट प्रैक्टिसिंग एमबीबीएस। तारे जमीन पर, यूनिवर्स जमीन पर। भाई साहब, भाई लोग ऐसे लोग, इट्स नॉट अ जोक गाइस, ही हैज सम इश्यूज, गॉड प्लीज। चोद हंस रहा भोसड़ी के, समझ में आ रहा है कुछ तेरे को? कुछ रही थी क्या? कभी कभार इतना प्रिविलेज फील करता हूँ ना कि हम लोग के पास लाइफ में इतना कुछ है फिर भी चीजों की वैल्यू नहीं करते। मैंने अभी एक ऐसा इंसिडेंट देखा है, यहाँ पे मैं स्टेशन पे आया था, एक इतना छोटा सा बच्चा ट्रैक्स के ऊपर भाग रहा था कि उसने कुछ गिरे हुए पैसे देखे वो, एंड जस्ट वो पैसे कलेक्ट कर सके इसलिए वहाँ पे भाग रहा था। उसने रियलाइज नहीं किया, अचानक से सामने से एक ट्रेन आ गई, एंड जो देखा है ना, मतलब मैंने अभी मैं क्लिप डालूंगा, देखी भी नहीं जाएगी लोगों से। इतना प्रिविलेज फील करता हूँ ना कि हम लोग के पास लाइफ में इतना कुछ है फिर भी चीजों की वैल्यू नहीं, इतना छोटा सा बच्चा। अरे यार भाई, मेरे को नहीं खेलने का भाई, ये गेम ही नहीं खेलने का भाई। ये देख गाइस, हम बेसिकली नागपुर में रह रहे हैं तो ये नागपुर की भी रील देखना बनता है गाइस। वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल नागपुर पीपल करके नागपुर में बहुत अजीबो गरीब कंटेंट्स बन रहे हैं, मगर यहाँ पे ए ओ आना ऐसा ये बंद मारो। ये सब चीजें से कुछ नहीं होगा, बस तुम्हारी आने वाली नस्लें खराब होंगी। मैंने खुद गंदगी फैला। हिपोक्रेसी का स्पेलिंग गलत है। हिपोक्रेसी की भी हिपोक्रेसी सीमा होती है। हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। कांग्रेस कहती है पंजे का बटन दबाओ हमको जिताओ, समाजवादी पार्टी कहती है साइकिल का बटन दबाओ हमको जिताओ, शिवसेना हमारे यहाँ कहती है धनुष बाण के बटन दबाओ हमको जिताओ, राष्ट्रवादी कहती है घड़ी का बटन दबाओ हमको जिताओ। बीजेपी ऐसा कहती ही नहीं है, वो कहती तुम कोई भी बटन दबाओ। गाइस नो पॉलिटिकल कंटेंट, गाइस नो पॉलिटिकल कंटेंट। यस, 10,000 हम बीजेपी credited। वाले हैं गाइस। 10,000 पैसे आएगा। पैसे आ गए गाइस, पैसे तो आ गए। क्या बीजेपी? Please, Ganji, what is it? Just make sure we get a go before when they're ready. If you want to, do you want to warm up or are you just going to go? Let me do one warm up. All right, let's listen to the warm up, and you have to say go. He's right. Okay. All right. Okay. All right. Here we go. Are you ready? Ready? Mark, it's it. Oh wait. It starts from the first one. वार्म अप था भाई, वार्म अप था।
भाई वो मास्क लगा के भी चढ़ा। वो वाइट ले रहा भाई, वाइट ले रहा वो। अरे ठीक है, वो कंटेंट Alright, it's up 93. Wow. Is that right? Is that an accurate count? 93? Okay. पता नहीं भाई, 30 सेकंड में 93 बार पादी भाई वो। भाई 93 बार। We are ऊपर not वाला- supporting this type of content. ऊपर वाला क्या देख तो। आगे नेक्स्ट। बैक शॉट्स। नेट पे अभी नेट पे नेट नहीं चल रहा है हमारा। और करो मोदी को वोट। भाई मम्मी कसम बीजेपी को। आजा आजा फेरू। देख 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 देख। Where is your mic? इंडिया वालों, आप लोगों को हम आतंकवादी लगते हैं। कौन बोला? फेरी बोली। देखो आतंकवादी लगते हैं क्या? नहीं। आतंकवादी लगते हैं क्या देखो? नहीं भाई, No comments. मेरे को तो नहीं लगता भाई। तू बोल लो। ये पढ़िए ये। ताजमहल इनॉग्रेशन पार्टी। ताजमहल वर्कर फाइनली गॉट देयर बोनस। ठाकुर इन हिज प्राइम डेज। अकबर की अंतिम यात्रा। तेरा नाम लिया बीजेपी में फॉलोअर, मतलब वो जो हम प्रैक्टिस करते हैं गाइस, हम वही मीम दिखते हैं बस। कट जाओगे मिट जा। तुम हो कौन बालक? मैं गंगा पुत्र देवव्रत हूँ। गंगा पुत्र हो तो बह जाओ। ये सच में था क्या? ये गलत है ना? अच्छा सही में था क्या? अरे आओ भाई, वो डायलॉग था उसमें, गंगा पुत्र हो तो बह जाओ। हाँ वो डायलॉग था उसमें भाई, मैं क्या करूँगा? वायु पुत्र हो तो उड़ जाओ। हाँ। नरक में भी जगह नहीं मिलेगी बोलते इसको। सेंसिटिव आदमी है। गाइस ये बहुत ही आजकल चल रहा है भाई, ये मैं तो नहीं। मेरे को पता, मैं दिख रहा तो भी क्या? दिख रहा हूँ क्या मैं? हेलो, ये दिख रहा है क्या? Police Marathi, then send them this video. I Zavadia, तुझे आईची गान, तुझे आईची पुच्ची केला पाय, मेला भैया, लवदा, उस्ता, टॉक मजा लवदा. लफड़ा नहीं यार, लबड़ा, माचा लबड़ा। भाई थोड़ा पीछे मार दो। अरे यार माँ कसम भाई, तू बोला रहा था मैं कहाँ मारा रहा था? माँ कसम बता, तूने बोला नहीं भाई नीचे मार दे, कहाँ मारा रहा था? मैं जहाँ। एक्सक्यूज मी भैया, ये ऑटो कहाँ से मिलेंगे? भाई मैं खुद हैरान हो गया, सामने से कह रही है बाप से बात कर लो, शादी कर रही है। ओ भाई यार कमाल हो गया यार। मना करे जा रहा हूँ, कह रही दुख ना दहेज ले, बात होती है कोई? भाई यार भाई तू स्टार्ट है यार भैया, नहीं ना, तू ही तो ये। मगर मैं स्टड भी दूँ ना सच का। नहीं लेकिन दिस इज नॉट। जल के काला हो चुका है, फिर भी नहीं सुधर रहा है। उसको लोड तो होने दे। अबे यार थोड़ा ध्यान से चलो ना, फोन में देख के चल रहे, सामने देख के भी तो चल सकते हो ना। एक्सक्यूज मी, मैं लड़की हूँ, थोड़ा प्यार से बात करो। आप थोड़ा ध्यान से चल सकते हो ना, अगर आप सामने देख के चलोगे तो कुछ लग जाएगी ना। अब चलोगे तुला काय प्रॉब्लेम आहे गोव्याला यायला? हाँ ना यार, तुमचं कुठे जायचं म्हटलं की नाही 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 नाही। मी काय करू, माझी मम्मी नाही अलाउ करत मला कुठे जायला। अच्छा मम्मीचं का? आणि इकडे मी बोलते काकूंशी। खरंच? हा आता बघ, तू असं काहीतरी बोलते ना, काकू नाही बोलूच नाही शकणार। हॅलो, हा काकू, हा एका बाबाच्या असाल ना? भाई
भाई वो करता अंडी वंडी अंडी संडी भाई एक वो बाप अल्टीमेट का है होगा तो। अंडी वंडी संडी भाई अल्टीमेट है। भाई नहीं है भाई नहीं है भाई नहीं है तो भी यार ठीक है चल नहीं ना को संभे कुछ मेरा खाने के लिए ला लेना भाई। एक बाप का होगा तो What's your body count? Whatever you think it is. 3. Only 3? That's all. Only 3? Only 3. Okay, what are you thinking it is? What do you think I'm asking? How many people I killed? मैं भाई ऐसे वाले मतलब कैसे डार्क हो जाता, पीपल सेंसिटिव हो जाएंगे वहां पे। खेलना ही नहीं है मेरे को ये वाला देख। तो बेटा हाँ जी मम्मा। बेटा उम्र हो गई है, शादी कर लो। तो मम्मी फिर ढूंढ दो कोई 20 साल वाली। और अगर 20 साल वाली नहीं मिली तो 10 वाली दो। बदतमीज। ये भाई बनिया है भाई, ये पक्का बनिया बनिया है तो भाई। नहीं है भाई वो बनिया है दो। वो। हाँ 10 वाली दो। दो वाले हम नहीं है। बंद कर दे क्या अभी? बहुत हो गया ना। सो गाइस आई क्विट। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं और मिलते हैं अगली बकचोदी करने के लिए नेक्स्ट एपिसोड में। तिरंगा मेरा 3 रंग का।